गुड मॉर्निंग, हेलो गाइस। जो कि देख सकते हैं हम लोग आए हुए हैं सैमसंग का वॉशिंग मशीन चेक करने के लिए, जो कि फुल्ली टेक्नोलॉजी से लेस है। वाईफाई कनेक्टिंग सिस्टम दिया हुआ है इसमें, जो कि कस्टमर का कहना है कि हम इसको मोबाइल से भी कंट्रोल कर सकते हैं। दिखने से ही पता चल रहा है कि हाँ, मशीन पावरफुल है। काफ़ी महंगा है। इसमें एयर ड्रायर हीटर का भी कपड़े सुखाने का ऑप्शन दिया हुआ है, जो कि देख सकते हैं, क्योंकि बहुत कम मशीन में ही ऐसा लगा रहता है, जो कि काफ़ी कॉस्टली मशीन है ये। कस्टमर का प्रॉब्लम है कि स्पिन होने के बाद में इसमें आवाज़ आने लगता है। जब मशीन हाई स्पीड पे जाता है तो किसी टाइप में इसमें कट-कट का आवाज़ आता है, जो कि आज अभी हम लोग इसको चेक करेंगे चालू कर करके, प्रोग्राम बाय प्रोग्राम। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। फिर और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहें। जो कि देख सकते हैं हम लोग मशीन को चालू किए हैं। कुछ देर चालू करके इसमें चेक करेंगे कि कहाँ कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है। ऐसे तो दिखने से मशीन में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं दिखाया जा रहा है, लेकिन मशीन थोड़ा जंपिंग ज़्यादा ही कर रहा है। खैर, उससे कोई इशू नहीं है। जंपिंग का कस्टमर का प्रॉब्लम है कि उससे हमको कोई इशू नहीं है। बस मेरा जो आवाज़ आता है उसी को आप लोग ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि हम इसमें बना बना के बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं। क्योंकि हम इसको काफ़ी दिनों से रिपेयर करवा रहे। जब भी रिपेयर करवाते वो ज़्यादा समय यूज नहीं कर पाते, लेकिन फिर से वो सेम ख़राब हो जाता है। जो कि देख सकते हैं हम लोग पानी का प्रेशर वगैरह सब कुछ चेक करेंगे प्रॉपर तरीके से। जो कि ये मशीन पे टोल फ्री नंबर भी लिखा हो गया है, जो कि इंटरनेशनल लेवल का भी नंबर इसमें दिया गया है। इंडिया, चाइना, मलेशिया, फिलीपीनी, बांग्लादेश, सब चीज़ का नंबर लिखा हुआ है इस पर। बहुत सारे कंपनी पे नहीं लिखा रहता है, जो कि इसके ऊपर में स्टिकर लगा दिया गया और उस पर भी लिखा हुआ है कि आप किस कौन से मशीन को परचेज किए, सर्विस लेना चाहते तो कांटेक्ट कर सकते हैं।